अस्सलाम दोस्तों, मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो आप भाइयों को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह खड़ी हैं 9 पट्टे हैं अबलक माशाल्लाह प्योर प्रिंट में माशाल्लाह खड़ी हैं। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह सारी 4 चेन है बिल्कुल। जिस मैंने भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगी। और एक एक करके आपको दिखाते हैं जिस मैंने लेनी है सारी 9 की 9 कट्ठे लेगा इंशाल्लाह सारी कट्ठे मिलेंगे। जिसमें 1-2 लेनी है वो भी इंशाल्लाह मिल जाएंगी आपको। और ये माशाल्लाह पहले नंबर पे आ रही है शेदू के लेकर और तुम देगा ये माशाल्लाह नकोर देंगे इसके झालर और प्रिंट माशाल्लाह चेक करें बिल्कुल। ये देखें प्रिंट माशाल्लाह बहुत ही प्यारा प्रिंट खड़ा है। ये देखें माशाल्लाह चीज़ और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बिल्कुल खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह खड़ी है बिल्कुल। ये माशाल्लाह पहले नंबर पे आ रही है। छोड़े इधे छोड़े ठीक है। नकोर देखें प्योर गुलाबी है मुँह माशाल्लाह। और इसका प्रिंट देखें माशाल्लाह बिल्कुल बहुत ही प्यारी चीज़ खड़ी है। देखें ये माशाल्लाह पहले नंबर पे है माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। और ये माशाल्लाह दूसरे नंबर पे पाठा है माशाल्लाह। ये देखें चीज़ और क्वालिटी देखें झालर देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। दूसरे नंबर पर प्रिंट इसका चेक करें माशाल्लाह बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। लंबाई चेक करें, हाइट चेक करें, वेल चेक करें इसकी माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह खड़ी है। दूसरे नंबर पर आ रही है माशाल्लाह चीज़ और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बिल्कुल बहुत ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह खड़ी हुई है सारी। और ये तीसरे नंबर पर माशाल्लाह तोता परी है। देखें तोता परी इसका नकोर देखें, झालर देखें माशाल्लाह भी देखें चीज़ और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बिल्कुल। ये आ रही है तीसरे नंबर पे माशाल्लाह। छोड़े ये माशाल्लाह तीसरे नंबर पे आ रही है। चीज़ और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बिल्कुल बहुत ही प्यारी चीज़ है खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह खड़ी है। लंबाई देखें, वेल देखें, लेंथ देखें माशाल्लाह इसकी। और नकोड़ा देखें माशाल्लाह तीसरे नंबर पे आ रही है। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह बिल्कुल माशाल्लाह। ये आ रही है तीसरे नंबर पे माशाल्लाह चीज़ और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह। और ये आ रही है चौथे नंबर पे माशाल्लाह ब्लैक खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। ये चौथे नंबर है छोड़े को माशाल्लाह। इसकी लंबाई देखें, हाइट देखें, वेल देखें माशाल्लाह। ये चौथे नंबर पे आ रही है माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। चीज़ और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह। और ये आ रही है माशाल्लाह 5वें नंबर पे। ये चीज़ चेक करें आप, क्वालिटी इसकी चेक करें शेरे प्रिंट में माशाल्लाह। इसका प्रिंट चेक करें। छोड़े मुन इधे छोड़े। और ये 6ठे नंबर पे माशाल्लाह आ रही है। चीज़ देखें, नकोड़ा इसका चेक करें माशाल्लाह बिल्कुल। ये आ रही है 6ठे नंबर पे। चीज़ें देखें और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें, अच्छी चीज़ें, टॉप क्लास चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें खड़ी हैं। और ये 7वें नंबर पे नर आ रहा है माशाल्लाह इनका। ये देखें ये 7वें नंबर पे आ रहा है। चीज़ देखें, क्वालिटी बहुत ही प्यारी चीज़ है। नकोड़ा देखें, झालर देखें, बच्चे हैं माशाल्लाह। और ये 7वें नंबर पे आ रहा है। छोड़ देखते देखिए 7वें नंबर पे माशाल्लाह चीज़ और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, खूबसूरत चीज़ खड़ी है 7वें नंबर पे। और ये माशाल्लाह 8वें नंबर पे आ रही है कजली पाठ है माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। छोड़े वंजड़े छोड़े नकोड़ा देखें, झालर देखें। ये आ रही है 8वें नंबर पे माशाल्लाह। चीज़ देखें और क्वालिटी देखें माशाल्लाह बिल्कुल बहुत ही प्यारी चीज़ें, अच्छी चीज़ें, टॉप क्लास चीज़ें क्वालिटी में माशाल्लाह खड़ी हुई है 8वें नंबर पे। और ये आ रही है 9वें नंबर पे पासा कमाईदा बंजड़े ठीक है। और ये 9वें नंबर पे आ रही है। और ये 10वें नंबर पे आ रही है माशाल्लाह। चीज़ देखें, क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, खूबसूरत चीज़ है। 10वें नंबर पे माशाल्लाह आ रही है। चीज़ देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। जिस पे भी लेनी है रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगी। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह सारी।